दुनिया का सबसे पढ़ा लिखा पक्षी एक पुक नाम का तोता है जिसको 1728 शब्द याद हैं और वह बोल भी लेता है। हैरानी की बात यह है कि 1995 से इसने गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपनी जगह बनाई रखी है। फैक्ट नंबर 2, आपने कभी ना कभी तो न्यूज़पेपर पढ़ा ही होगा। आपने अपने न्यूज़पेपर में यह बिंदु तो देखा ही होगा। क्या आप जानते हैं यह बिंदु किस लिए होते हैं? सो डोंट वरी, यह बिंदु अखबार में यूज किए गए रंगों को दर्शाता है। आपको ये फैक्ट जानकर कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।